بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قال الله تبارك وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم میرے محترم بھائیوں بزرگوں دوستوں رمضان المبارک کا مکمل جو مہینہ ہے وہ اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کا مہینہ ہے اس مبارک مہینے میں بہت ساری عبادتیں ہیں سب سے افضل جو عبادت ہے وہ روزہ ہے روزے کے علاوہ قرآن پاک کی تلاوت ہے اور تراویح کی نماز کا اہتمام کرنا ہے کہ رات کو آدمی اللہ کے آگے کھڑا رہے اللہ کی حمد و ثنا کرے قرآن پاک کی تلاوت کرے دن میں روزہ رکھے اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور عبادت رمضان میں کرنے کی ہے وہ ہے اعتکاف میں بیٹھنا اعتکاف کے دو معانی ہیں لغوی معانی یہ ہے اپنے آپ کو روکنا اور کسی ایک جگہ ٹھہر جانا اور اصطلاحی جو معانی ہے شرعی شرع کی اصطلاح میں اعتکاف اسے کہتے ہیں کہ آدمی روزے کی حالت میں مسجد کے اندر ٹھہرا رہے اعتکاف کی تین قسمیں ہیں ایک اعتکاف واجب ہے دوسرا سنت ہے اور تیسرا نفل ہے واجب جو اعتکاف ہے وہ یہ اعتکاف ہے کہ کوئی آدمی منت مانے نظر کرے کہ میرا پورا کام ہو جائے گا تو میں اعتکاف کروں گا وہ کام ہونے کے بعد اس آدمی کو اعتکاف کرنا واجب ہے اگر نہیں کرے گا تو گنہگار ہوگا یا کسی نے ایسی ہی نیت کر لی کہ میں 10 دن اعتکاف میں بیٹھوں گا یا میں 2 دن کا اعتکاف کروں گا تو اس نے اگر نظر مانی ہے تو اس کے اوپر وہ اعتکاف واجب ہو گیا اس کو اس اعتکاف میں بیٹھنا ضروری ہے نہیں بیٹھے گا تو گنہگار ہوگا یہ اعتکاف ہے واجب اعتکاف نظر کا اعتکاف منت کا اعتکاف دوسرا جو اعتکاف ہے وہ ہے سنت اور سنت اعتکاف اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ طریقہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے آخر عشرے میں 10 دن کا اعتکاف فرمایا تھا اپنی پوری زندگی میں ہر مسلمان پر بھی واجب ہے کہ وہ اس سنت کو زندہ کرے یہ ہے سنت اعتکاف رمضان کے آخر عشرے کے 10 دنوں کا اعتکاف کرنا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال رمضان کے آخر عشرے کے اعتکاف کا اہتمام فرمایا کرتے تھے لیکن ایک سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ اعتکاف چھوٹ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اگلے سال 20 دنوں کا اعتکاف فرمایا تو اعتکاف اتنی بڑی سنت ہے اسی لیے ہم لوگ سنتیں تلاش کرتے ہیں کھانے کی سنتیں
पहनने की सुन्नतें, बैतुल खला में जाने आने की सुन्नतें और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जिन सुन्नतों का जिक्र किताबों में नहीं है वो भी हम ढूंढते फिरते हैं। मिसवाक करने की सुन्नत है, केला खाने की सुन्नत है। जिन लोगों के दिलों में सुन्नतों की आजमत है और जो हर सुन्नत को जिंदा करना चाहते हैं तो अब उनके सामने ये सबसे बड़ी सुन्नत है कि हुजूर ने इस सुन्नत को अपनी पूरी जिंदगी में कभी नहीं छोड़ा, अब वो ये सुन्नत जिंदा करें। वरना होता ये है कि हम लोग ऐसी सुन्नतों को तलाश करते हैं जिसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी एकाद मर्तबा अपनी जिंदगी में किया था, तो भी हम उसको ऐसे मजबूती से पकड़ लेते हैं और ये समझते हैं कि कोई आदमी अगर उस सुन्नत पर अमल ना करे तो वो बहुत बड़ा गुनहगार। हालांकि ये मुस्तहब अमाल है और उलामा ने लिखा हुआ है कि कोई आदमी अगर किसी को किसी मुस्तहब के छोड़ने पर आर दिलाए तो ये हराम है, नाजायज। वो अमल करने का सवाब इतना ज्यादा नहीं है, लेकिन नहीं करने वाले को टोकना उससे ज्यादा बड़ा गुनाह है। तो हम ऐसी छोटी छोटी चीजों के पीछे पड़ते हैं कि जैसे एक साहब ने मुझे पिछले साल रमजान में फोन किया बॉम्बे से, उनको बहुत ज्यादा सुन्नतों के एहतमाम की फिक्र होती है और होना भी चाहिए। कहने लगे कि मौलाना, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के महीने में खाना कब खाते थे, मगरिब के बाद खाते थे या तरावीह के बाद खाते थे? मैंने उनसे कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो जमाना था वो इतना सीधा और सादा जमाना था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जिस वक्त कुछ आ जाए आप फौरन खा लेते थे, आपके पास कोई खास वक्त का एहतमाम नहीं था। इसलिए कि वो जो जमाना था उस जमाने में ये हाल था कि कभी कभी तो ऐसा होता था कि अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई कई दिनों का रोज़ा मुसलसल रखते थे बगैर इफ्तार के, खाने को ही नहीं रहता था इफ्तार के अंदर। तो मैंने कहा ये जो टाइमिंग है ये सब हमारे ज़माने के चोचले हैं कि आज हमारे पास में हर चीज़ है, हमारे इफ्तार का टाइम अलग है, सहर का टाइम अलग है, हमारी डिशेज भी अलग अलग है। हमको इफ्तार में रोज़ा खोलने से पहले जो चीज़ें चाहिए वो अलग होती है, रोज़ा खोलने के बाद जब हम खाना खाते हैं वो अलग होती है, फिर रात को तरावीह के बाद घर पे जब जाते हैं उसके बाद फिर रिफ्रेशमेंट के लिए जो है हल्का फुल्का वहाँ पे भी कुछ खाना पीना हो जाता है। तो मैंने कहा ये हमारे ज़माने के चोचले है, ये जो हमने मेनू बना के रखे, ब्रेकफास्ट इतने बजे होना चाहिए, लंच इतने बजे, डिनर उतने बजे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना इतना सादगी का था। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि हमारे घर में दो दो महीने ऐसे गुजरते थे कि हमारा चूल्हा नहीं जलता था। तो वो ज़माने में काई की टाइमिंग, मगरिब के बाद खाते थे या तरावीह के बाद खाते थे? अरे ये हमारे ज़माने के चोचले हैं, मैं बोला इसका सुन्नत से कोई ताल्लुक नहीं है। वहाँ तो हाल ये था कि तरावीह की नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल फजर के करीब में पढ़ते थे, बिल्कुल एकदम तहज्जुद के वक्त में, और उसके बाद आप सहर करते थे। तो मैं बोला रुकेंगे क्या तुम उस वक्त तक? तो ये चोचले हैं हमारे ज़माने के बड़े बड़े फराइज को छोड़ के देने का और छोटी छोटी चीज़ों के पीछे पड़ने का। तो मैंने उनसे ये कहा कि तुमको जब सुन्नत ही ज़िंदा करने का है तो रमज़ान में एक बहुत बड़ी सुन्नत है वो ज़िंदा करो। वो बुखारी शरीफ में है, मुस्लिम में है, इब्ने माजा, नसई, तिर्मिज़ी,
तमाम हदीस की बड़ी बड़ी किताबों से साबित है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी जिंदगी में कभी भी रमजान के एतेकाफ का नागा नहीं फरमाए। अब ये सुन्नत जिंदा करो, जब तुमको सुन्नत ही जिंदा करना है, सुन्नत के जिंदा करने की इतनी फिक्र है, तो ये सुन्नत जिंदा करो कि रमजान में 10 दिन के एतेकाफ में बैठो। बोले नहीं, मैं एतेकाफ में तो नहीं बैठ सकता। मैंने कहा फिर तुम कौन सी सुन्नतें जिंदा कर रहे हो? जब तुम्हारे दिल में सुन्नत की अजमत है, तुमको खाली ये सुन्नतों की फिक्र है कि खाना कब खाते थे, मगरिब बाद खाते थे, जैसा वो जमाने में बेहतरीन हमारे जैसा दस्तरखान सजता था और बीवी जोहर के बाद से लग जाती थी तलने को और भुनने को, और फिर मगरिब बाद का दस्तरखान अलग और तरावी के बाद का अलग रहता था। तुमको ऐसा लग रहा, मैं बोला ये सब सोच लो, मैं सुन्नतें अच्छी याद आ रही। और जो सुन्नत मस्जिद में बैठने की है, नफ्स से पैर रखने की है, वो सुन्नत में मजा नहीं आ रहा तुमको। नहीं, बोले मुझे छुट्टी का मसला है, ऐसा है वैसा है, मैं मुस्तकिल नहीं बैठ सकता। मैंने कहा यही तो है ना कि सुन्नत की अगर दिल में अजमत और मोहब्बत होती थी तो तुम मस्जिद के अंदर 10 दिन का एतेकाफ करते। जहां तुमको आसानी नजर आ रही तुम वहां सुन्नतें तलाश कर रहे हो। जो चीजें ना कुरान से साबित है, ना हदीस से साबित है, ना वो सुन्नत है। दो चार दिन पहले एक साहब मिले, कहने लगे कि बोले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है इफ्तार के वक्त में पेट भर के खाना खा लेना। इसलिए ये लोग जो दावतें करते हैं, इन लोगों ने भी मगरिब के पहले ही खाना खिला देना चाहिए। मैंने कहा ये कौन सी किताब से साबित है ये सुन्नत है अल्लाह के नबी की? अरे मैंने कहा अल्लाह के बंदे, मगरिब के पहले कौन आएगा यहाँ पे खाना बरतने के लिए, और लोग अपने घर में बीवी बच्चों के साथ इफ्तार छोड़ के तेरे साथ में ये सुन्नत जिंदा करने को मस्जिद में आएंगे? नहीं हजरत, ने बोले सुन्नत एक नई सुन्नत लेकर आए, चलो अब उसको मस्जिद में जाकर जिंदा करेंगे। तो हम क्या करते हैं, लोगों पे इतना बोझ डालते हैं, प्रेशर डालते हैं। अरे बाबा, हमारे हिंदुस्तान के सीधे साधे भोले भाले लोग हैं, बिचारों को अभी तक आज तक बुढ़े हो गए लेकिन नमाज के फराइज याद नहीं, लोगों को अत्तहियात और दुआए कुनूत याद नहीं है, लोगों को बराबर सही ढंग से 5 कलीमे याद नहीं है, कुरान की 4 सूरते नहीं पता है। यहाँ तक के बाद लोग ऐसे हैं बेचारे कि वो पूरी जिंदगी से, जब से उनको सिर्फ 4 ही सूरे याद है, वो 4 रकात में पढ़ने के लिए उन्होंने पूरी जिंदगी में 5वां सूरा नहीं याद करे। हमारे हिंदुस्तान के लोग इतने बेचारे सीधे साधे भोले भाले हैं, बड़े मुश्किल से अभी वो दीन की तरफ पलटे। आज जो हमको मस्जिदें भरी हुई नजर आ रही है, आज हमको इतने नमाजी नजर आ रहे हैं, ये मस्जिद में बुजुर्ग लोग हैं, इनको पूछो आज से 30 साल पहले, 40 साल पहले, 50 साल पहले क्या मस्जिदों में इतने लोग आते थे नमाज के लिए? आते थे मस्जिदों के अंदर? मस्जिदें इतनी भरी हुई होती थी, इतनी मस्जिदें थी जैसे आज हमारे जमाने में गली गली में मस्जिद हो गई, बाज बाज गलियों में 2-2 मस्जिदें हो गई। नहीं आते थे नमाज के लिए। हमारे नाना गांव में, हमारे औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह के जमाने की 2 मस्जिदें, तो वो कहते थे कि बोले मस्जिद है, मस्जिद के बिल्कुल सामने अलाव है बहुत बड़ा मुहर्रम का, और उसके सामने हमारा घर है। तो वो हमको ये बताते थे कि बोले हम लोग बजाय मस्जिद में नमाज को जाने के, हम मुहर्रम के अलाव को सबसे बड़ी इबादत समझते थे। सवारियां बिठाना, उसका पूरा एहतमाम करना, इतना अदब एहतराम करते थे। बोले सिर्फ अजान के टाइम पे शोर शराबा रोक देते थे, अरे अजान हो रही, अजान हो, चलो नमाज को चलो। नहीं नहीं, नमाज अपना काम नहीं, अपन बहुत गुनहगार है। बोले वो बेचारे एक दो जो है गांव के लोग वो पढ़ रहे नमाज, ये उनका काम है, अपना काम नहीं। अपना काम ये है सवारी को जिंदा करना, बाद में उसको ले जाके ठंडा करना, ये अपना काम। तो पहले जो लोग थे, क्योंकि दीन पता ही नहीं था लोगों को, दीनदारी, यहाँ तक के बुजुर्ग, उनका पोतरा मेरे पास पढ़ता था, उनके घर में बिल्कुल दावत का माहौल नहीं था। तो मैं एक दिन आई थी उनको, मैंने कहा कि मैं बोला ये बच्चे को 3 दिन के वास्ते भेजो। नहीं नहीं, बोले वो
बिल्कुल बोले मसला है, ऐसा है, पढ़ाई का मसला है। मैंने बहुत समझा बुझा के उसकी थैली लेकर आया मस्जिद में। बाद में उसके दादी आए आयन निकलते टाइम पे और वो थैली लेके चले गए मस्जिद में। खैर हमने उसको बगैर थैली के ही लेकर गए। फिर 3 दिन बाद आए तो वो मुझे कहने लगे, आज अल्लाह के फजलो करम से उनका ये हाल है, उनके जितने भी पोतरे हैं हर एक के 4-4 महीने लगे हुए, और ये जो मेरा शागिर्द मैं कह रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह बैरून में भी उसके 4 महीने लग चुके। बाद में हम लोग जब वापस आए उसके बाद मुझे कहने लगे, बोले मौलाना ये जो दीनदारी आपको नजर आ रही है ये हम सिर्फ पिछले 10-20 साल से देख रहे हैं, या बहुत हो गया तो बोले 10-15 साल से देख रहे हैं। वरना बोले मुझे याद है हमारे जमाने में, मेरे बचपन में बोले मेरे जवानी में हमारे गांव के अंदर, हमारा गांव है बोले सोलापुर बीजापुर के दरमियान में एक खेड़ा है, वो वहां के थे रहने वाले। हम लोग हमारे गांव के अंदर बिल्कुल मस्जिद सामने, और मस्जिद के सामने ही एक बहुत बड़ा मंदिर था पुराने जमाने का बने हुआ, तो हम नाचते थे बोले भजन कीर्तन में, और अजान होती थी। हमको कुछ पता ही नहीं था कि अजान किसके लिए हो रही है, कुछ भी पता नहीं था। हम मेरी पूरी जिंदगी उसी में गई बोले, पूरी जिंदगी मेरी उसी में निकल गई। लेकिन जब मैं कॉलेज की तालीम वगैरह पूरी किया उसके बाद बेंगलोर गया डिग्री के लिए, और फिर उनका गवर्नमेंट की एक बहुत बड़ी जॉब के अंदर सिलेक्शन हो गया, वहाँ ट्रेनिंग वगैरह चलने लगी। वहाँ जाने के बाद फिर ईमान वालों के अपने लोगों के सोहबत में रहने के बाद पता चला कि मेरा खाली नाम ये है, बाकी मुझे कुछ पता ही नहीं था दीन के बारे में। वहाँ जाके थोड़ी थोड़ी मालूमात हुई नमाज की, और फिर दीन की, जो साथ में रहने वाले हैं उनकी बरकत। तो वो ये कहने लगे कि ये आज जो दीनदारी आहिस्ता आहिस्ता हमारे जिंदगियों में आ रही है ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है ये, और हम अगर पहले ही दिन इनके ऊपर शरीयत का जो है सत्तूर और शरीयत का जो बहुत बड़ा मुसल रहता वो मुसलत करने को देखेंगे तो लोग डर के भाग जाएंगे मस्जिदों में, बोलेंगे नहीं नहीं बाबा ये बहुत अवघड़ दिख रहा, बहुत मुश्किल दिख रहा दीन के ऊपर चलना, ये अपने बस की बात नहीं है, यहाँ तो बहुत बारीक बारीक बारीकियाँ निकाल रहे इमाम साहब और नवे नवे बात बता रहे, अपन ने इससे पहले कभी सुने नहीं अपनी जिंदगी में। अरे पहले तो रोजा चली रखते थे बोले हम, अब रख रहे हैं इन तो लगे हमको फरमान दे रहे कि मस्जिद में आके इफ्तार करो और इफ्तार से पहले खाना खा लो बोले, तो ये नई चीज तुमने कहाँ से पैदा करके निकाली। तो दीन जो है ना वो आसानी का नाम है, आसानी का। सहाबा कहते हैं अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर दो रास्ते हैं, एक मुश्किल रास्ता है और एक आसान रास्ता है, तो आप मुश्किल को छोड़ देते थे आसानी वाला रास्ता इख्तियार करके, और आपने आसानी वाला रास्ता ही बताया सहाबा इकराम को भी, ताकि दीन पे आदमी आसानी से विदाउट एनी प्रेशर वो उसके ऊपर चल सके, कि दीन पे आदमी ने बाकी रहना चाहिए ये सबसे बड़ी बात। और क्योंकि हम लोग हिंदुस्तान में हमारे यहाँ बहुत बड़ी इल्म की कमी है, हम कोई पैदाइशी आलिम और मुफ्ती तो है नहीं, और ना ही हमारे यहाँ पे कोई अरब मुल्क है कि वहाँ के मुल्कों में स्कूलों में सिलेबस के अंदर ही दीन की तालीम है, बच्चे को बचपन से ही सब पढ़ाया जाता, हमारे यहाँ वो सिस्टम नहीं है। हम तो मराठी से पढ़ने वाले, इंग्लिश से पढ़ने वाले, स्कूलों में पढ़ने वाले हैं, बड़ी मुश्किल से बड़ी मेहनत के बाद हमको दीन मालूम होता है। उसके बाद जितने दीन पे हम सहूलत से आसान से चल रहे हैं, हमने कोशिश करना चाहिए कि दीन पे हम साबित कदमी के साथ कब्र में जाने तक चलते हैं, दीन को छोड़ना नहीं चाहिए। लेकिन कोई नया आदमी अगर बेचारा नमाज को आ रहा है, दीन पे चल रहा है, उस पर जोर जबरदस्ती भी नहीं करना चाहिए, वरना वो जो आयवा है थोड़ा बहुत भी दीनदारी में बाद में वो भी छोड़ देगा वो। और मेरे साथ में एक वाकया हो चुका है ऐसा, मेरे एक दोस्त है जान पहचान वाले, वो एक इलाके में रहते, वहाँ ज़्यादातर गैरों के मकानात थे। एक दिन मैं गया मिलने के लिए, हम लोग मस्जिद में गए नमाज के लिए, तो वो बेचारे नए नए नमाज के लिए नौजवान आदमी थे, कॉलेज से उनका पूरा क्वालिफिकेशन हुआ था और पैंट शर्ट वगैरह वो पहनते थे, मतलब अभी उनको दीन तो पता ही नहीं था, दीन का जो नई मालूमात हुई नमाज रोजे के बारे में, वो नमाज रोजे की पाबंदी करने लगे। अब एक साहब जो थे वो वहाँ पे दीन के कॉन्ट्रैक्टर थे, बुत्तेदार, उन्होंने पूरे महल्ले की पूरे गांव की का पूरा कॉन्ट्रैक्ट लिया हुआ था हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से,
कि कोई अगर नमाज नहीं पढ़ेगा तो उसको ऐसा पीछे से हाथ उड़ लेके मैं नमाज को लेके आऊंगा मस्जिद में बोल, और अगर कोई सुन्नतों पे नहीं चलेगा ना तो उसको कोल्डे से फटके देके मैं सुन्नतों पे चलाऊंगा। अब ये जो नया नया बेचारा कॉलेज में पढ़ा हुआ नौजवान, इसका पूरा और कॉलेज में कॉलेज का इसका क्वालिफिकेशन ना इसको मदरसा मालूम ना इसको बराबर से दावत की मेहनत मालूम, अब ये हम पहुंचे मस्जिद के करीब में तो वो ठेकेदार साहब निकले गेट के बाहर और उन्होंने वो नौजवान का ऐसा कुर्ता पकड़े, मुझे याद है अभी तक, ये जो दोनों गिरेबान है ना ऐसे पकड़े और ऐसा झिंझोड़ने लगे उसको और बोलने लगे कि ये ब्लाउज उतार के फेंको, अभी मेरे जैसा लिबास पहनना शुरू कर दो, फेंको बोले ये इसको निकाल के फेंको, ये कब तक ब्लाउज पहन के फिरेंगे बोले तुम, ये ऐसा कुर्ता और ये ऐसा पैंट निकाल के फेंको बोले। वो बेचारा इतना शर्मिंदा हुआ, शर्म की वजह से बिल्कुल पानी पानी हो गए और उसके बाद उसने 15 दिन में वो गली से अपना घर शिफ्ट करके दूसरे दूर वहां से 2 किलोमीटर चले गए। उसने बोला नहीं नहीं मुझे ठेकेदारों के बीच में नहीं रहने का है, अरे मैं नया नया नमाजी बना, अभी चल रहा हूँ दीन पर, जैसी मुझे सहूलत है तो ये पहले ही दिन मेरे ऊपर पूरी शरीयत पूरा कुरान जो है मुसल्लत करने के चक्कर। और हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हूँ कि अरब में जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन की मेहनत की मक्का और मदीने पर, सबसे पहले अल्लाह ने सिर्फ ईमान को फर्ज फरमाया, नमाज फर्ज नहीं हुई, रोजा भी फर्ज नहीं हुआ, जकात भी नहीं हुई, हज भी नहीं हुआ, सबसे पहले क्या फर्ज हुआ, ईमान फर्ज हुआ। और 13 साल तक मुसलसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ काय की मेहनत करते रहे, ईमान की मेहनत, कि खाली लोग कलीमा पढ़े, और लोग सब काम करते थे, शराब पीते थे, जुआ खेलते थे, क्योंकि ना शराब हराम हुई थी ना जुआ हराम हुआ था, नमाज भी जब फर्ज हुई तो जैसी नमाज हम पढ़ते नमाज पहले स्टेप में ही ऐसी नमाज फर्ज नहीं हुई, बल्कि वो नमाज में बात करना भी जायज था, उसमें वुजू गुसल की कोई जरूरत नहीं रहती थी, बस नमाज का वक्त हो गया आप आगे खड़े रह जाओ। लेकिन स्टेप बाय स्टेप अल्लाह तबारक व ताला ने पहले नमाज को फर्ज किया, फिर जब पता चला कि लोग नशे की हालत में भी नमाज में आ रहे हैं खड़े रह रहे हैं तो कुरान में आयत नाजिल की, ला तक़रबुस सलात वअंतुम सुकारा, जब तुम नशे की हालत में हो तो तब नमाज मत पढ़ो, तो नमाज से लोग रुक गए नशे की हालत में, नहीं ना नशे में नमाज नहीं पढ़ना चाहिए। अब कुछ साल गुजरे लोगों को ऐसी नमाज पढ़ते हुए, उसके बाद फिर अल्लाह तबारक व ताला ने नमाज में वुजू को फर्ज फरमाया, इज़ा कुमतुम इलस्सला फ़ग़सिलू वुजूहकुम वअयदियकुम इलल मराफ़िक़ वामसहू बिरुउसिकुम वअरजुलकुम इलल काबैन, अल्लाह ने कहा कि वुजू किया करो, वुजू फर्ज हो गया। अब वुजू जब फर्ज हुआ तो जैसे वुजू हम करते हैं सुन्नतों के साथ मुस्तहिबात के साथ, वैसा वुजू नहीं फर्ज हुआ, सिर्फ 4 फराइज, चेहरे का धोना, कोहनियों समेत दोनों हाथ धोना, सर का मसाह करना, दोनों पैर कफनों समेत धोना है, बस इतना वुजू फर्ज हुआ। आहिस्ता आहिस्ता नाजिल हुआ, फिर भी लोग नमाज में बातें करते थे, एक दूसरे से बात करते थे। मदीना हिजरत करने के कई सालों के बाद एक सहाबी कहते हैं, मैं मस्जिद में दाखिल हुआ और मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया और आप नमाज पढ़ रहे थे तो आपने सलाम का जवाब नहीं दिया, तो मुझे फिक्र हो गई, पुरानी बातें याद आने लगी कि शायद हुजूर को ये बात पता चल गई होंगी, हुजूर को ये मालूम हो गया होगा, हुजूर मेरे से खफा हो गए, हुजूर मेरे से नाराज हो गए, इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात नहीं कर रहे। तो मैं बैठ गया और अफसोस करने लगा, लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज मुकम्मल की, सलाम फेरा अपने दोनों तरफ का, उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि अल्लाह ने नमाज में बोलने से मना कर दिया है, अब नमाज में बात करने की इजाज़त नहीं, उसके बाद ये हुक्म नाजिल। आहिस्ता आहिस्ता अब जब अल्लाह ने नमाज के अहकाम नाजिल किए, जब मुसलमानों में इस्तेकामत पैदा हो गई, मुसलमानों में बर्दाश्त की कैपेसिटी पैदा हो गई और मुसलमानों ने हिजरत की मक्का से मदीने की, तो मदीना जाने के भी 2 साल के बाद में सन 2 हिजरी में तब अल्लाह ने शाबान में रमज़ान के रोज़े फ़र्ज किए। क्यों? नबुवत मिलके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकरीबन 15 साल हो चुके थे, तो अब उतनी ताकत आ गई थी अल्लाह के ये हुक्म को बर्दाश्त करने की। अगर पहले ही दिन रोज़े फ़र्ज होते थे तो लोग ईमान में दाखिल होते थे,
बोलते थे नहीं नहीं बाबा ये दीन तो बहुत मुश्किल है, बहुत अवगढ़ है, बहुत मुश्किल है, अपने बस की बात नहीं है मुसलमान होना। लेकिन पहले सिर्फ ईमान फर्ज था, फिर नमाज फर्ज हुई, फिर रोजे फर्ज हुई, फिर आहिस्ता आहिस्ता जब मुसलमानों में बर्दाश्त की ताकत आ गई, फिर अल्लाह ने अपने अहकाम नाजिल किए, फिर जुए को हराम किया, फिर शराब को हराम किया। अब जिस वक्त में शराब हराम हुई तो खुद मुसलमानों में इतना तकवा पैदा हो चुका था कि वो शराब के हराम होने के बाद अपने हाथों से शराब को बहा सके। तो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि जिस दिन शराब हराम हुई उस दिन मदीने की गलियों में शराब ऐसे बह रही थी जैसे बारिश का पानी बहता। वो जमाने में जिसके पास जितनी पुरानी शराब होती थी वो उतना ज्यादा इज्जतदार समझा जाता था। लोग शराब को जमीन के अंदर दफन करते थे, दफन करके रखते थे, उसका स्टॉक करके शराबें ऐसी बनाई जाती थी। तो पूरे मक्के मदीने की गलियों में ऐसी शराब बहने लगी जैसे बारिश का पानी होता है। फिर अल्लाह ने उसके कुछ दिनों के बाद फिर ज़कात को फर्ज फरमाया, फिर उसके बाद आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल विसाल से चंद साल पहले उसके बाद अल्लाह ने हज को फर्ज फरमाया। एकदम स्टेप बाय स्टेप, स्टेप बाय स्टेप अल्लाह ने पूरे अहकाम नाजिल किए। और तब जाके वो सहाबा तैयार हुए जिन्होंने पूरी दुनिया का नक्शा पलट दिया। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है अगर अल्लाह पहले ही दिन शराब को हराम कर देते थे तो एक आदमी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पे मुसलमान नहीं होता। इसलिए कि अरब जो है वो पानी की तरह शराब पीते थे, तो कौन मुसलमान होगा कि मुसलमान होने के बाद सबसे पहला हुक्म है शराब नहीं पीने, तो कोई भी मुसलमान नहीं होता था। लेकिन अल्लाह ने तदरीजन जितने अहकाम अल्लाह के, आप देखो कुरान पाक को उठाकर सारे अहकाम आपको अलग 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 सूरतों में मिलेंगे, सारे अहकाम। तो शरीयत और दीन वो स्टेप बाय स्टेप आया है। ऐसे ही मेरे मोहतरम बुजुर्गों अल्लाह के जो अहकाम है, हम अगर किसी पे पहले ही दिन पूरा दीन, पूरी इस्लाम, पूरी शरीयत थोपने की कोशिश करेंगे तो वो बेचारा थोड़ा बहुत जो नमाजों को आने लगा है वो भी निकल देगा हमारे हाथ। इसके लिए दीन का काम हमेशा हिकमत के साथ करना चाहिए। काय के साथ करना चाहिए बोलो? और कुरान में कहा अल्लाह ने उदउ इला सबीली रब्बी का बिल हिकमती वल मौइज़तिल हसना। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को दीन की तरफ बुलाओ और हिदायत के रास्ते की तरफ बुलाओ, हिकमत के साथ बुलाओ और उनको प्यारे ढंग से, अच्छे ढंग से, बेहतरीन अंदाज से समझा बुझा के बुलाओ, जोर जबरदस्ती से मत बुलाओ। और दूसरी जगह कहा इन्नमा अंता मुज़क्किर, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको समझाने वाला बनाकर भेजा है, लस्ता अलैहिम भी मुसैतिर, हमने तुम्हारे को उनके ऊपर कोई कर्नल बना के नहीं भेजा है, कोई हमने तुमको उनके ऊपर कंट्रोलर बनाकर नहीं भेजा है, उनका हमने तुमको सुपरवाइजर बनाकर नहीं भेजा है कि तुम कोल्डे से हर एक को शरीयत के अहकाम समझाओ, समझाओ लोगों को, सिर्फ जुबान से समझाओ। फज़क्किर इन्नमा अंता मुज़क्किर, समझाओ लोगों को, हमने आपको समझाने वाला बनाकर भेजा है, बस समझाते रहो प्यार से, मोहब्बत से, हिकमत से, तो उम्मत के अंदर दीनदारी आएगी। तो ये तरीका होता है दीन को उम्मत के अंदर फैलाने का। ऐसे ही हमारी बात चल रही थी एतेकाफ के मसाइल पर, तो लोग क्या करते हैं, छोटी छोटी बातें पूछते हैं और दूसरों पे भी थोपने की कोशिश करते हैं। लेकिन इतनी बड़ी सुन्नत है, जब आप सुन्नत के जिंदा करने वाले ही हैं और आपके दिल में इतनी अजमत है सुन्नतों की, तो ये मौका आपके लिए आ चुका है कि 10 दिन का आप मस्जिद के अंदर एतेकाफ करें। और ये सुन्नत आजीमा है अल्लाह के नबी की, इसको आप जिंदा करें कि जिस काम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी जिंदगी में कभी भी आपने उसको तर्क नहीं किया, पूरे एहतमाम से आप रमजान का एहतिकाफ फरमाया करते थे। कुछ रिवायतों में मिलता है कि बाज़ औक़ात आपने शबे कदर की तलाश में पूरे महीने का एहतिकाफ किया, तो यह है मसनून एहतिकाफ। और उसके बाद जो एहतिकाफ है, एहतिकाफ की जो तीसरी किस्म है वो है नफिल एहतिकाफ। नफिल एहतिकाफ किसे कहेंगे? नफिल एहतिकाफ की कोई लिमिट नहीं है हमारे इमाम साहब के नज़दीक, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक। वो ये कहते हैं कि नफिल एहतिकाफ
आप कितनी भी देर का रख सकते हैं। आप मस्जिद में आ रहे हैं, दाखिल होने से पहले आपने दुआ की, बिस्मिल्लाहि दखलतु अलैहि तवक्कलतु व नवैतु सुन्नतल इतिकाफ, वो आपका इतिकाफ का वक्त शुरू हो गया। अब आप आ गए मस्जिद के अंदर। अब जब तक आप मस्जिद के अंदर रहेंगे, आप कायते रहेंगे, इतिकाफ से रहेंगे, और फिर आप मस्जिद के बाहर जा सकते हैं। इसीलिए खास तौर पे कहा जाता है कि मस्जिद के अंदर दाखिल होते वक्त में ये दुआ पढ़ी जाए, बिस्मिल्लाहि दखलतु अलैहि तवक्कलतु व नवैतु सुन्नतल इतिकाफ। मस्जिद में दाखिल होने की 5 सुन्नतें हैं। सबसे पहले सीधा पैर मस्जिद में रखने का, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने का, और दुरूद शरीफ पढ़ने का, और दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद में एतिकाफ की नियत करने का, और मस्जिद में दाखिल होने की दुआ पढ़ने का। यह है मस्जिद में दाखिल होने का मसनून तरीका। और निकलते वक्त में भी ऐसा ही करने का, बायां पैर पहले निकालने का, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने का, दुरूद शरीफ पढ़ने का, और मस्जिद से बाहर निकलने की दुआ पढ़ने का, और बाएं पैर पे जूता रख के दाएं पैर में पहनने का। ये तरीका है मस्जिद से बाहर निकलने का। तो दाखिल होने की ये सुन्नतें इसलिए है, एतिकाफ की नियत करना इसलिए ज़रूरी है, क्योंकि मस्जिद में अगर आप आने के बाद, मस्जिद सिर्फ इबादत की जगह है, यहाँ पे आप खाना नहीं खा सकते, मस्जिद में आप सो नहीं सकते, मस्जिद में आप कोई दीन के अलावा बात नहीं कर सकते, मस्जिद में आप चाय नहीं पी सकते, इसलिए कि ये मस्जिद है, कोई कैंटीन नहीं है ये, कि मस्जिद में आ रहे हैं और बेहतरीन दस्तरखान बिछ रहा है और खाने के पूरे हड्डिया जो है पड़े हुए है, क्या बोलते हैं इसको, चटाई के ऊपर बिखरे हुए हैं, और चावल जो है पैजामे को घुटने के पास लग रहे हैं नमाज पढ़ने वालों के, तो ये मस्जिद है ये। लेकिन उलामा फरमाते हैं कि अगर आप मस्जिद में दाखिल होते वक्त में एतिकाफ की नियत करेंगे तो आपके लिए मस्जिद में खाना भी जायज़ होगा, और मस्जिद में क्या जायज़ होगा, सोना भी जायज़ होगा। वरना पैर फैला के पड़े हुए हैं मस्जिद के अंदर और खर्राटे लेके कुरान पढ़ने वालों को डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो ये जायज़ नहीं है, क्योंकि मस्जिद है ये, और मस्जिद का पंखा चल रहा है फुल स्पीड के अंदर, कोई बोलने वाला भी नहीं है। घर पे गए तो बोले पोतरे नवाजे सब चिल्लाते, नींद का खराबा कर रहे, इसलिए मस्जिद में आराम चल रहा है हजरत का। इजाज़त नहीं है मस्जिद के अंदर। बाद लोगों को तो मैं देखता हूँ मस्जिद में खिदमत भी चलती है, कोई बड़ा आदमी होगा उसकी मालिश हो रही है, सिर के ऊपर तेल लगा के उसके पूरे बाल मस्जिद में बिखेर रहे हैं, ये हराम है और नाजायज है ये। याद रखो, किसी दूसरे इंसान से अपने जिस्म की कोई खिदमत लेना, किसी को पैर दबाने के, सिर्फ अपनी बीवी को पैर दबाने के लिए आप बोल सकते, उसके लिए कोई हमारा नौकर नहीं है पैर दबाने के लिए, और सर की मालिश के लिए बेचारे हमारे जो बारबर लोग हैं उन्होंने हर गली में 10-10 दुकानें खोल के रखी हुई है, वहां बैठने का जाके तेल की शीशी ले जाके और उनके हाथ से कराने का। अरे मस्जिद है ये कोई कैंटीन, ये कोई धर्मशाला नहीं है। बहुत सारे लोगों को मैं देखता हूँ और बोलने को गए तो कोई सुनने को भी तैयार नहीं रहता, उल्टा हुआ ऐसा उनका जो क्या बोलेंगे उसको रिएक्शन रहता, वो अपने ऊपर ही ऐसा अटैक करते वो लोग किसी को अगर बोले समझाने के लिहाज से, तो नहीं कर सकते मस्जिद में तेल की मालिश नहीं कर सकते। ऐसा कौन सा दिमाग पे बोझ पड़ा आपको, पूरे दुनिया का निजाम चलाना पड़ रहा, जो दिमाग पे इतना प्रेशर आया जो 3-3 टाइम हजरत को मालिश की जरूरत है मस्जिद के अंदर, जाने का ना हजाम की दुकान पे बैठने का, वहां मालिश करने को लगाने का। अरे मस्जिद है ये, मस्जिद सिर्फ और सिर्फ नमाज के लिए, काय के लिए है बोलो, नमाज के लिए। इसलिए आप देखेंगे गुजरात को जाओ आप कभी, गुजरात के अंदर हर मस्जिद के बाजू में एक हॉल बने हुआ रहता खास जमातों के रुकने के लिए, वहां पे मस्जिद में जमाते नहीं रुकती, सिर्फ नमाज पढ़ने के लिए जमाते मस्जिद में आती, बाद में हॉल में चली जाती। वो हॉल में किचन बना हुआ रहता, वो हॉल में तमाम चीजें रहती। अब हॉल में आप चाहे जो वहां पे आप आराम भी कर सकते, पैर भी फैला सकते, कोई बोलने वाला नहीं, क्योंकि वो मस्जिद से बाहर है, मस्जिद से दूर है, लेकिन मस्जिद के अंदर नहीं। क्यों? मस्जिद के अहकाम बहुत ज्यादा सख्त है। तो एतिकाफ जो है मेरे मोहतरम बुजुर्गों, इसीलिए कहा कि मस्जिद में जब भी हम दाखिल हो काय की नियत कर लिया करें एतिकाफ की। अब हम एतिकाफ की नियत करके आए, उसके बाद मस्जिद में दावत हो रही है, हम खाना खा सकते हैं, मस्जिद में चाय पिलाई जा रही है, हम पी सकते हैं,
मस्जिद के अंदर हम शरबत भी पी सकते हैं, मस्जिद के अंदर हम लेट भी सकते हैं, थक गए तो थोड़ा आराम भी कर सकते हैं। क्यों? इसलिए कि हमने एतेकाफ की नीयत की है और हम एतेकाफ की हालत में, बगैर एतेकाफ की नीयत के अगर कोई आदमी मस्जिद के अंदर खा रहा है, पी रहा है या मस्जिद के अंदर सो रहा है, ये उसके लिए जायज नहीं। तो इसके लिए हमारे जो इमाम है, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, वो ये कहते हैं उनके नज़दीक नफिल एतेकाफ थोड़ी देर का भी हो जाता है कि जब भी आप मस्जिद में दाखिल हो साथ में नमाज एतेकाफ की नीयत कर लिया करें। अब उसके बाद मेरे मोहतरम बुजुर्गों, एतेकाफ में करने वाले आमाल ये है कि एतेकाफ में बैठकर सिर्फ अल्लाह की इबादत की जाएगी। एतेकाफ की हालत में दुनिया की बातें करना मना है, आप एतेकाफ की हालत में तिजारत नहीं कर सकते, एतेकाफ की हालत में सौदा नहीं कर सकते, कारोबार की भी बात नहीं कर सकते। इसलिए कि आप दुनिया से एकसू होकर, आपके मस्जिद में बैठने का मकसद क्या है कि आपने अपने बीवी बच्चों को छोड़ा, अपने कारोबार को छोड़ा, सब कुछ छोड़ के अल्लाह के दर पे पड़ गए। अब आप अल्लाह को मनाने के लिए, क्या करने के लिए? मनाने के लिए, अल्लाह को मनाने के लिए, अल्लाह की मोहब्बत अपने दिल में पैदा करने के लिए, उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अपने दिल में पैदा करने के लिए, ये सब काम करने के लिए अब आप मस्जिद के अंदर पड़े हुए हैं अल्लाह के दर पर, तो आप अल्लाह को मनाने में अपना वक्त पूरा फारिग करें। अब उसमें एतेकाफ करने वाला कुरान की तिलावत कर सकता है, हदीस पढ़ सकता है, हदीस की जो तालीम होती है उसमें भी बैठ सकता है, वो खुद भी बयान कर सकता है, खुद भी जो है हदीस की तिलावत का, हदीस की तालीम कर सकता है, लोगों के साथ दीन की बातचीत भी कर सकता है, मसाइल वगैरह। उलामा ने एतेकाफ वाले को बिल्कुल चुपचाप बैठने को भी मना किया है कि वैसा बैठना भी मकरूह, बल्कि आपने मस्जिद में जो एक्टिविटीज चल रही है उसमें शिरकत करना चाहिए कि मस्जिद की तालीम में भी बैठे, जरूरत पड़ी तो खुद भी तालीम करे, लोगों के साथ दीनी मसाइल पर बातचीत करे, ये बिल्कुल जायज है एतेकाफ करने वाले के। एतेकाफ में मना ये तमाम चीजें हैं कि एतेकाफ करने वाला मस्जिद के बाहर नहीं जा सकता, एतेकाफ करने वाला मस्जिद के बाहर उसी सूरत में जा सकता है कि जैसे बैतुल खला वगैरह मस्जिद से दूर है बना हुआ, तो वो वहां तक जा सकता है अपनी जरूरत से फारिग होने के लिए। मगर आजकल तो ऐसा हो चुका है कि हर मस्जिद के अंदर बैतुल खला अल्हम्दुलिल्लाह बने हुए हैं, तो ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं पड़ती। तो मस्जिद गुस्ल वगैरह की जरूरत पड़ गई तो आप गुस्ल के लिए जा सकते हैं, एतेकाफ में बैठने वाले के लिए एहकाम बिला जरूरत वो नहीं निकल सकता। अगर बगैर किसी जरूरत के, बिला किसी वजह के एतेकाफ करने वाला मस्जिद से बाहर निकल गया और हमारे इमाम साहब फरमाते थोड़ी देर के लिए भी वो रोड पे या रास्ते पे चला गया तो उसका एतेकाफ फासिद हो गया, एतेकाफ खत्म हो गया उसका। इसलिए मस्जिद की चार दीवारी में रहना बहुत जरूरी है। और अल्लाह तबारक व ताला एतेकाफ की बरकत से जो इज्तिमाई आमाल है, जैसे दूसरे मुसलमान कर रहे आप नहीं कर रहे तो आपको मस्जिद में बैठे बैठे उसका सवाब मिल रहा, जैसे जनाजे की नमाज है, अब सब लोग नमाज जनाजा पढ़ रहे, आप नहीं पढ़ रहे, आपको उसका भी सवाब मिल गया। कोई बीमार है, लोग उसकी इयादत के लिए जा रहे, आप नहीं गए, आपको उसका सवाब मस्जिद में बैठे बैठे मिल गया। ये तमाम चीज़ें एतेकाफ में अल्लाह आपको उसका सवाब देंगे। और कब शुरू होता है जो सुन्नत एतेकाफ है उसका वक्त? 20वां जो रोज़ा है उस दिन की मगरिब से, इसलिए कि हमारा जो इस्लामी महीना है वो मगरिब से शुरू होता है, तो 20वां जो रोज़ा है उस दिन की मगरिब से एतेकाफ आपका शुरू हो जाएगा जो सुन्नत एतेकाफ है। इसलिए उलामा फरमाते हैं कि एहतियातन 20 तारीख की असर के बाद में ही हम अपना बोरिया बिस्तर लेके, जरूरियत की तमाम चीज़ें लेके मस्जिद के अंदर आए और मस्जिद में रख के असर बाद में ही बैठ जाए, ताकि एहतियातन हम थोड़ी देर पहले आ गए तो ये ज़्यादा बेहतर। और कोशिश करना चाहिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस आदमी ने रमज़ान के मुबारक महीने का एतेकाफ रखा अल्लाह तबारक व ताला उसको एक मकबूल हज और उम्रे का सवाब अता फरमाते हैं। इतनी बड़ी फजीलत। और रमज़ान के एतेकाफ से बढ़कर उस वक्त में दीन का और कोई भी अमल नहीं है जिस वक्त में एतेकाफ का मौका होता है। क्यों? इसलिए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी जिंदगी में आखिरी अशरे का एतेकाफ फरमाया। करेंगे भाई सभी साथी इसकी कोशिश।
और भी एहतिकाफ के बारे में आप लोगों को कुछ मसले वगैरह पूछने का है तो आप पूछ सकते हैं, कोई हरज नहीं है। जिनकी सुन्नतें बाकी है वो पढ़ें।